तो गाइस देखो, हम लोग वीडियो अपलोड करने के लिए इतना दूर जाना पड़ता है। इतना रात हो चुका है, यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो देख सकते हैं घर उधर है। ये मार्केट में आए हैं, स्टेशन में, ट्रेन लाइन से भी आगे। देख सकते हैं बेचारा इकर बाम को भी अच्छा से सपोर्ट कर देना दे। इतना मेहनत करके अपलोड करने जाते हैं। और हमको भी कर दो। शकल दिखाई नहीं देगा इसलिए नहीं दिखा रहे। मेरा करिंगम ब्लॉग्स है, तो देख सकते हैं। गुड इवनिंग गाइस। तो हम लोग अभी पेट्रोल पंप पे आए हैं, हम लोग का तलम वाला इंडियन ऑयल में। क्यों बोलने से हम लोग का घर में नेट नहीं चल रहा है। अपलोडिंग टू वीडियो। वीडियो अपलोड मेरा भी हो गया। अभी आप लोग चेक कर सकते हैं, बहन का भी हो गया। मेरा भी हो गया। अभी इससे हॉटस्पॉट लेगी क्योंकि बहन का दिखा दो। अभी प्रोसेस में है, साइड से रेडी हो जाएगा। तो इसी के लिए बहुत तकलीफ से हम लोग आए हैं स्कूटी का साथ। इतना ठंडा ठंडी हवा खा के आए हम लोग, सर्दी होके भी काशी होके भी। आप लोग देख ही चुका होगा कितना काश रहे हम अपना वीडियो में। तो हम लोग को और सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिए। बहन का ब्लॉग्स होगा कुरिंगम ब्लॉग्स, तो उसको भी सपोर्ट कीजिए। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर एज मच एज पॉसिबल। तो गरीब इंसान को मदद कर दो यार। हम लोग कितना मुश्किल से वीडियो अपलोड कर रहा है। तो दिस इज़ तलाम। मार्केट उस तरफ है और हमारा बस्ती उस तरफ है। तो इधर बीच में हम लोग, इधर ज़्यादा लाइट है बोल के इधर रुका है, क्योंकि रात का समय है, कुछ भी हो सकता है इधर, लगता है ना। सो ये देखो, आज का कैंप फायर के लिए रोस्टिंग प्रोग्राम है हमारा। सो यहाँ बहन इतना हंस रहा है। इवम ला नब्बे को मिठाई, और उधर अमूल ताजा। हमारा आग भी इतना प्यारा है। दिस इज तलाम यूथ। और इधर आए हैं कोल्ड ड्रिंक्स। ये तो वैसे हम लोग वीडियो अपलोड करके वापस आ गया है इधर कैंप फायर में। तो अभी ये सब है रोस्टिंग मीट। ये देखिए, फ्राइड राइस बनाने के लिए हम लोग आज का दिन का चावल को इसे निकाल के मसल रहे हैं। बहुत अच्छे से हाथ धोया है बोलता है। रोस्टिंग मैडम। मैडम गाइस, बहुत ज़्यादा भूख लग रहा है इसलिए सब इधर प्लेट लेके बैठ रहे हैं। मे बी मिलते हैं नए ब्लॉग में। टिल देन टेक केयर, गुड बाय।